हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम जा रहे हैं एक दिल्ली के बहुत ही खूबसूरत पार्क में। फाइनली गाइस हम आ चुके हैं, पार्क के बाहर हैं अभी। चलिए हम चलते हैं अंदर। गाइस मैं आप लोगों को एक बार इस पार्क का पूरा व्यू दिखाता हूँ। फाइनली गाइस हम लोग वहाँ से निकल चुके हैं। अब हम जा रहे हैं घर के लिए। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट